हेलो दोस्तों, अगर आप एम एक्स प्लेयर के यूज़र हैं और आप एम एक्स प्लेयर पे किसी वीडियो या फाइल को प्ले करते हो, आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस शो होता है। इस प्रकार से दिस ऑडियो फॉर्मेट EC3 इज नॉट सपोर्टेड और आपकी मूवी या वेब सीरीज़ में आवाज़ नहीं आती है। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपनी इस प्रॉब्लम को फ्यू सेकंड के अंदर फिक्स कर सकते हो। उसके लिए आपको क्या करना होगा, सिंपल सा प्रोसेस है। आपको अपने एम एक्स प्लेयर से बाहर आना है एंड यहाँ पर आपको अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पे आने के बाद आपको अपने एम एक्स प्लेयर पे इस प्रकार से होल्ड कर देना है एंड यहाँ पे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा मोर फीचर का। आपको इस पर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ऐप इन्फो का। आपको इस पर क्लिक करना है एंड इस प्रकार के इंटरफेस पे आप आ जाओगे। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर ऑप्शन मिल जाएगा फोर्स स्टॉप को। तो यहाँ से आपको अपने एम एस प्लेयर को फोर्स स्टॉप कर देना है एंड देन नीचे ऑप्शन यहीं पे आपको मिलेगा स्टोरेज यूजेस का। इस पर आपको क्लिक करना है एंड यहाँ से इसका डाटा जो है उसे आपको क्लियर कर देना होगा। देन आपको पूरा बैक करना है और अपने फ़ोन का प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन करना है एंड यहाँ पे आपको सर्च करना है एम एक्स प्लेयर एंड एम एस प्लेयर एप्लीकेशन को सेलेक्ट करना और आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस शो होगा। यहाँ पर चेकआउट करना कि आपका एम एस प्लेयर अपडेट तो नहीं मांग रहा है। इनकेस अपडेट मांग रहा है तो इसे आपको अपडेट कर लेना है। ठीक, अब आपको करना क्या है, सिंपल सा प्रोसेस है, कुछ करना नहीं है। आपको कुछ करना नहीं है, आपको सिंपली से मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है। वहाँ पर आपको मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। आपको सिंपली से मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है। आपको वहाँ पर ये पोस्ट दिख जाएगी एंड इसी पोस्ट के नीचे आपको कोड मिल जाएगा, डाउनलोड कर लेना एंड देन डाउनलोड करने के बाद आपको अपना एम एक्स प्लेयर एप्लीकेशन ओपन करना है। आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा कस्टम कोड का। तो आपको यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, कैंसिल एंड ओके का एंड आपको सिंपली से ओके बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा रिस्टार्टिंग ऐप रिलोड कोड का। आपको सिंपली से ओके करना है। ओके करते ही आपका एम एक्स प्लेयर ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाएगा एंड देन ऑटोमेटिकली ही फ्यू सेकंड के बाद ओपन हो जाएगा और आपका कोड यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा। तो उसे चेक करने के लिए आप यहाँ से अपनी प्रोफाइल पे आना एंड यहाँ से सेटिंग में एंड देन यहाँ पर डिकोडर में एंड लास्ट में स्क्रॉल करके आओगे तो आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कस्टम कोड का और देख सकते हैं हमारा कोड यहाँ पे अप्लाई है। अब आपको करना क्या है, एम एस प्लेयर को क्लोज करना है, दोबारा ओपन करना है एंड अपने उस वीडियो फाइल को प्ले करना जिसमें आपको प्रॉब्लम आ रही थी, दिस ऑडियो फॉर्मेट EC3 इज नॉट सपोर्टेड। और देख सकते हैं हमने उस वीडियो को प्ले किया है और हमारी वीडियो प्रॉपर तरीके से चल रही है, हमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं आ रही है, देख सकते हैं आप। तो यहाँ पर हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। तो इस प्रकार से आप अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। सो आई होप आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई हो। तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।